immediately we'll have our next session now. There is live view on files, the untold stories of IAS officers. So I'd like to introduce the esteemed panel for this session. This is Anju Sharma. Maybe please has on the stage now. Mr. Prashant Mishra, Mr. Ashok Narayan, and Mr. Brahmbhatt. Mr. Anju Sharma is an IAS officer who has been working with Gujarat government on various senior positions. She is currently working as a principal secretary of education of Government of India. She has also authored a book, I Office Storm, Discover Your True Self. Welcome, ma'am. Mr. Prashant Mishra is a retired IAS officer who has written various papers nationally and internationally and has written a spiritual book titled End Drishti. Welcome, sir. Mr. Ashok Narayan is also a retired officer who has served in different capacities in the state of Gujarat. And to moderate this session, we have Mr. Harsh Brahmbhatt, who is a Gujarati poet and a writer, and has also given a significant contribution to Urdu Ghazal. May I please request Mr. Harsh Brahmbhatt to start the session. Good afternoon to all. Now in this session, title of which is Life Beyond Files, we have three distinguished IAS officers, two retired, one working. I have been fortunate to work with two of them. One is from UP, so yesterday I couldn't. Dr. Ashok Narayan, 1966 batch IAS officer, who had held the positions of the rank of Chief Secretary and Vigilance Commissioner. Dr. Mishra is coming from UP, he was also Chief Secretary of UP. Anju Sharma, who is Principal Secretary of Education Department now. So, let's start this session with one interesting question. Normally, government have known to do their government work, dealing with files, disposing of applications, listening. What other facets of their life? What do they do beyond government work? That is what we want to know from them. So my first question is to Dr. Ashok Narayan. Sir, I know that you are a very good Urdu poet, but very few know that you write Urdu poetry also. So, besides government work, how could you manage writing Urdu poetry and continuing that process even now? Then they were very happy, they appreciated me a lot.
But one sentence I remember, the organizer said in Gujarati, sir, it is very nice that he so has so much knowledge and so much interest in music, which, you know, we are all professionals in music. And sir, the amazing thing is that in spite of being an IAS officer, he can have so much knowledge of music. I have had similar remarks like that. Okay. So people not only think that one has only one job, but they also believe that other jobs are inconsistent with that. I can tell you that some of the couplets, some of the best couplets of mine have come out at a time when I was having an official discussion with some senior officer. It is unbelievable, but it just happens. Because what comes out, jisko ki Urdu mein aamat kehte hain, what comes out automatically as an inspiration, it is not connected with outside environment, it is not connected with what you are doing professionally, what you are even thinking at that time. It just comes out. So I didn't have to make any special effort to compose Urdu poetry in my spare time or to study or enjoy or create music in my spare time, and so for other hobbies also. They just fill the space. They just fill the space that's left from the parents. And I know, sir, you have doctorate in musicology, if I remember correctly. So besides poetry, he is also deeply interested in music, and he has done his PhD in musicology. He is a student of physics. So it is a very diverse kind of traits which he possesses. Mr. Mishra is from UP. He was chief secretary of UP. And you can see his resume here, all details are given. He was a member of the UPSC also. I think he has done a lot of work in spiritualism. He's written good books also. So we would like to know how you got interested into that subject. Was it because of your legacy, or because of family environment, or because of your own inclination for spiritualism, or what? in class में भी बोर्ड एग्जामिनेशन होता। तो आफ्टर दैट 3 मंथ्स गैप
practicing it to the fourth class, 2-3 months. बचपन में ही पूरा 7 volumes of Ramayana हो गया, उड़ीसा में 7 volumes मैंने पढ़ लिया। यद्यपि समझ में ज्यादा कुछ नहीं आता था, लेकिन राम जी के रोध, हनुमान जी के शौर्य, ये तो दिमाग में लड़ाई करता था, तो वो छाप पड़ता रहता था। पार्टिसिपेट करना गाँव में राम जी लाल कृष्ण लाल में एक चाइल्डहुड का जो बैकग्राउंड था, दैट इज नंबर वन। नंबर टू, धीरे धीरे बढ़ने के बाद जब मैं देखा, जैसे कहते हैं कि फाइल्स लाइक योर फाइल्स, फाइल्स में क्या है, फाइल्स जीवन है। आई डोंट कंसीडर फाइल एज अ लाइफ, बट सो आई डो, यस वी हैव टू डू बिकॉज इन प्रोफेशन वी हैव टू डू इट कॉम्पिटेंटली एंड एफिशिएंट एंड डिस्पोज ऑफ द फाइल्स लाइक दिस इज सो, बट इट इज नॉट लाइफ। Life is something for bigger things, something better. तो उसमें कि बचपन से ही मैं काफी ट्रेनिंग करता था, थोड़ा और गांव में जंगल में जाकर के आई जो मैंने ट्रेनिंग बहुत ट्रेक किया है। आपको जाकर के आप हैरान हो जाएंगे कि हिमालय में, मोस्टली हिमालय में क्या है, 1000 किलोमीटर से भी ज्यादा मैं ट्रेक किया। I didn't just ट्रेक it, believe me, I have come across such unknown sadhus and shankivas, unknown to the world. I'll just give one example. Just give one example. मैं गोमुख के लिए जा रहा हूँ, गोमुख गोमुख ओरिजिनल मदर गंगा पैदल बच्चों को ले गया था। तो रास्ते में गए डिवाइन लाइफ सोसाइटी शिवानंद आश्रम, शिवानंद आश्रम में रहता था रहा, तो वहां स्वामी प्रेमानंद जी थे सेकंड इन कमांड, उनके बेटे जा रहे हैं उनका, तो चार सत्संग केवल कर रहा था, 7 केवल बैठे तीन मेल एक फीमेल साथ में चलते चलते गए। फर्स्ट टाइम में इन गंगोत्री सवाम से कोई प्लेस जाए भागीरथी स्वामी हंसा इस नंबर इन स्कोर एट दैट टाइम गंगोत्री वाज अबाउट 20 लेकिन बिल्ली बच्चों को लेकर क्या करते साक्षात हो रहा, क्योंकि जब तक आप एक्सपीरियंस नहीं करेंगे ना आप समझ नहीं पाएंगे। साक्षात हो रहा था आई वॉज इन मद्रास, tears, uncomfortable tears going down my chest. मुझे लगा कि probably it was my teacher in the previous class. उन्होंने पूछा क्यों आए हुए हो? तुम तो आए सब सर हो, क्यों आए हो? पर इसी चीज जाते हैं, आशीर्वाद क्यों लेते हैं? और डिसा लेते हैं कर कर पर प्रतिष्ठा धन इसको प्राप्ति करने के लिए, इसको प्राप्ति करने के लिए आए हुए हो? स्वामी जी इसके लिए मैं नहीं आया, तो किसके लिए आए हुए? मैंने कहा बच्चों को तो ले आया कि उनको अच्छा संस्कार दो। अब मैं आध्यात्मिक का एक्सर्ट इन सर्च ऑफ स्पिरिचुअल फ्लाइट, तो तुमको धन प्रतिष्ठा ये सब कुछ नहीं चाहिए, पावर कुछ नहीं चाहिए, मैंने कुछ नहीं चाहिए। इतने अजस्त आशीर्वाद दिए श्लोक पढ़ने के बस। सेकेंड आई वेंट टू नेक्स्ट फ्रेंड ऑन द वे स्वामी दिनेशानंद, इज अ नेकेड साधु। वाइफ ने कहा कि भाई वो नग्न रहते हैं तो क्या खाना है, मैं तो नहीं जाऊंगी। मैंने कहा तो साधु लोग हैं, विकार का विकार है तो आई। फिर उनके ने चलते दिस गो ही ब्रेक माय माइंड फ्रॉम दिस थिंग्स ही वाज ही सैट इन सच अ पोस्चर नो नेगेटिव उस टाइम में जब उनके सामने में बैठा था। आई वाज स्ट्रगलिंग लाइक बिकॉज़ ही हैज अ स्ट्रांग ऑरा, स्ट्रगलिंग लाइक दिस, क्या क्यों आए हो, क्या बात है? मैंने उनसे नहीं पूछा, स्वामी जी ऐसे ही है कि समाज से पूरा भ्रष्टी हो गया है, इतने बदमाश राक्षस दुष्ट लोग हैं, वो तो आगे अच्छे तरह से चले जाने जा रहे हैं, बहुत अच्छे तरह से रहते हैं, जो ईमानदार है जो सही है जो अच्छे लोग हैं वही परेशान होते हैं, मन करता है छोड़ छाड़ करके चले जाए। सो अनॉयड विद मी, सो अनॉयड, क्या ब्लाइंड बार ब्लाइंड करना चाहते हो? हम तो ब्लाइंड करके हम लोग छोड़ के नहीं चले आए, सोसाइटी में जो बचे चुके हैं अच्छे आदमी हैं उनके माध्यम से सोसाइटी चलता है।
से हम लोग दैट इज अगेन ए थिंग टू बी गो इनटू साइंटिफिकली यहां से हम लोग अच्छे सुसंस्कृत थॉट प्रोसेस भेजते हैं जो अच्छे लोग हैं समाज में दे कैच एंड अकॉर्डिंगली जाता है कहने का तात्पर्य यह है कि वे विजिटेड सो मेनी प्लेसेस कम इन कॉन्टैक्ट spiritual persons naturally bring into your personality and I have visited about more than 250 places, holy places in my life so far. Last of all, I want to say that every person, I've been in a big post, in UP, in Governor of India, half the time in Governor of India, I was in Secretary of Governor of India also. Lekin, 10 days every year, 10 days every year, what do you want to do that? ओके सर मुझे तो जाना है ट्रेकिंग में जाना है ट्रेकिंग अगर करोगे कि 10 दिन में जाता हूँ आश्रम में रहता हूँ साधु संतों के साथ रहता हूँ उसी में लाइक ऑर्डिनरी सिटीजन नो वाले कुछ गलती का भी सब 10 दिन रह करके आई ऑब्जर्व द वाइब्रेशन द ब्लेसिंग तो रिन्यू होकर रिचार्ज होकर के आ जाता था ना कोई भी हो या एब्सोल्युटली बोल्ड टू टेक वेरी बोल्ड डिसीजन विल नॉट गो डाउन टू एनी प्रेशर Third question is to Mrs. Anju Sharma, who is Principal Secretary in Education Department. In her case, I have a very different kind of question. Being a lady, it may be much more difficult for you to pursue a hobby or passion, even if you like. You have to handle the home front, you have to look after the children, you have to do the government work, and then to pursue a passion or hobby. Maybe very difficult. So I would like to know from you. What exactly you do to find time to do that? एक ये stereotypes जो है ना उसमें से मुझे निकाल दीजिए। मैं सबसे पहले ये just first thing is that if you're a lady then you have different तो we have to come out of those stereotypes anyway. So because you ask them certain questions and since I'm a lady you ask me a different question on anyways. तो मेरी लाइफ इनिशियली वही खत्म हो गई थी जब मेरे हाथ में फाइल आई और कितने सालों तक एक एक डार्क लाइफ आई कॉल इट नाउ आई कॉल दैट फेज इज अ डार्क फेज ऑफ माय लाइफ जब मेरे से फाइल्स के अलावा कुछ और नहीं किया फाइल्स किया सरकारी काम किया पागलों की तरह काम किया एक स्टेज पर आके कोई 15-20 साल बाद सर्विस के उतार चढ़ाव देखने के बाद एक दिन ऐसा रहने लगा कि मैं क्या करूं एंड एट द एज ऑफ अराउंड 43-44 आई स्टार्टेड फीलिंग कि इज दैट ऑल इन माय लाइफ इज इट ऑल अबाउट माय लाइफ और क्या मेरी जिंदगी ऐसे ही एक पोस्ट से दूसरी पोस्ट से तीसरी पोस्ट और उसके स्ट्रगल्स और उसका स्ट्रेस और ये यहाँ ऐसे हुआ ये यहाँ वैसे नहीं हुआ ऐसे मेरी बजाय And I passed through tremendous stress. I passed through tremendous stress during that phase. Because एक purpose life, meaning life दिख नहीं रहा था. And मैं देख रही थी 42 years की age में somebody become Obama became president of America. I said, I am 43, 44 and I am just a civil servant moving from one department to another. So I said, I have to find something in my life. And that was the time I started reading a lot. बहुत पढ़ना पढ़ना शुरू किया because लगभग 20 साल मेरी किताबें नहीं उठाई थी किताबें means the only books that I picked was rule books, GRs, files and acts and legislations. ऐसे यही सारी चीजें पढ़ी Then I thought, let me get back. मैं जब सर्विस में आई से पहले भी कितना पढ़ती थी. So I realized कि 20 सालों में मेरे बुक्स की डिटेल्स निकालना शुरू किया कि कौन कौन सी अच्छी बुक्स हैं. तो I realized कि 20 सालों में इतनी अच्छी अच्छी बुक्स आ चुकी हैं जो मैंने पढ़ी नहीं है. तो first I started buying those books and I started reading them extensively, extensively, extensively. फिर भी वो एक परेशानी नहीं जा रही थी. तो again, जैसे मिश्रा साहब स्पिरिचुअलिटी की बात करें तो
देखिए आपका अंदर का जो सबकॉन्शियस है प्रोबेबली माय लाइफ वाज आस्किंग फॉर चेंज बिकॉज कहीं खाली पन सा एक होल सा बन गया था तो उस दरमियान में आई वेंट टू अ रिलीजियस प्लेस तो मैं तिरुपति गई तो वहां पर मुझे एक अंदर मन पे एक अजीब सा एक मुंझवट जिसको गुजराती में कहते हैं मुंझवट से भी बोले कि मुझे लाइफ में क्या चाहिए What do I want in my life, out of my life? So I prayed only one thing to Lord at that time, only one thing. Suna tha, ya jo maangte ho mil jata hai. Maine kaha Bhagwan, is waqt mujhe jis cheez ki sabse zyada zarurat hai, aur jo zindagi meri zindagi ko aage bana de, mujhe wo cheez de. And the Lord God listened to me. Main jab return mein aayi, to I met somebody. Who told me about Vipassana? और उसके बाद मैंने अपना Vipassana का कोर्स किया That was the time when I entered into spirituality. और उस spirituality का जैसे stages आए और उसमें जाने के बाद मैंने realize किया कि life में बहुत कुछ है. I started suddenly finding meaning in my life. That fullness in my life, which that completeness, fulfillment in my life, which was I was missing in my life. तो फिर उसके बाद मैंने लिखना शुरू किया छोटा छोटा लिखना शुरू किया लिखने के बाद आई रियलाइज कि मजा नहीं आ रहा है मैं एक दिन मेडिटेशन करके लगभग एक डेढ़ घंटा दो घंटा मैं जाके कंप्यूटर के पास बैठी और मैंने एक साथ 12,000 शब्द 12,000 वर्ड्स आई रोट एट अ वन गो एंड दैट बिकेम माय फर्स्ट बुक हैड 35,000 वर्ड्स सो मेजर पार्ट ऑफ दैट बुक was written in one single sitting. And then I expanded it further, then I took it further, and then I started enjoying this particular thing. And then I started realizing ki kitna low spirituality and we talk about spirituality and ritual, spiritual and ritual. Kitna humare yahan confusion hai, sab cheezon ko lekar. Like suddenly, ek life beyond five years. And that is much more fulfilling. So, abhi, that is what It is. Certainly, being a woman, challenges ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं। सबसे ज़्यादा challenges बाहर से भी ज़्यादा अंदर से होता है। हर चीज़ में एक fear होता है, fear of being judged, और वो सबसे बड़ा fear होता है कि लोग क्या कहेंगे। हर चीज़ में, यदि आप लिख भी रहे हो, तो लोग इस चीज़ को कैसे देखेंगे? लोग मेरी personal life को इसके साथ कैसे connect करेंगे? अभी मैंने एक किताब लिखी जो मेरी सेकंड बुक पब्लिशिंग में है कॉर्पोरेट मंक वो कॉर्पोरेट लाइफ पे बेस्ड है तो उसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो मेरी लाइफ से बिल्कुल भी रिलेटेड शायद नहीं है लेकिन उसमें लिखते लिखते कई बार मुझे लगता है कि कहीं इस सबको मेरी लाइफ से तो नहीं जोड़ेंगे लोग क्या बातें करेंगे वो एक फियर लेडी के लिए बहुत ज्यादा होता है एक तो लेडी एक तो सेल्स तो दोनों चीजें मिला के ये फियर ऑफ जजिंग बहुत ज्यादा होता है फॉर्चुनेटली फॉर मी लाइफ में आई गॉट अ सपोर्टिव फैमिली आई गॉट अ सपोर्टिव स्पाउस तो इतने ज्यादा इश्यूज उस फ्रंट पे नहीं आए बट ऑलवेज प्रॉब्लम्स ऑफ पोस्टिंग्स वुड हैपन हियर एंड देयर बट उसका ये प्लस पॉइंट भी रहा कि व्हेन वी वर अपार्ट एंड आई वाज लिविंग सेपरेटली Here and my husband was at a different station, my family was at a different station. Then I got a lot of time to write. So, was the benefit we are. These challenges hote hain finally, but then you realize that this is the way it goes. Now, one common question to all three of you whether these pursuing these hobbies or passions did they become an obstacle in your government work or vice versa? Because of government work, you couldn't do as much as you wanted to do, or in the process of doing those things, you couldn't do justice to the government work. Somewhere you must have felt this kind of dilemma. उसके बड़े सारे फायदे होते हैं एक तो
यहाँ रहने पर स्पेशली सर्विस लाइक अस हमारा जो एक्सपोजर होता है जो नेटवर्क का घेरा होता है वो बहुत बड़ा बन जाता है. बहुत तरीके के लोगों से आप मिलते हो, बहुत तरीके तरीके के एक्सपीरियंसेस होते हैं आपको. जब मैंने बुक लिखना शुरू किया था तो मैं आपको बताती हूँ बड़ा टॉपिक ढूंढ रही थी किस टॉपिक पे लिखूं मैं. Somebody told me, बोले तुम्हारी तो लाइफ फिक्स है, तुम कितने सारे लोगों से मिलते हो उन्हीं में से निकाल लो. एंड देन आई रियलाइज कि एज सिविल सर्वेंट कितना रिच एक्सपीरियंस और एक्सपोजर होता है. Probably I think that I've been able to do whatever I wanted better is because of being in the service. Files or spirituality? इसमें तो मैं कोई difference. Family life, files life and spirituality. मुझे कोई dichotomy नजर नहीं आया. एक दूसरे से link हैं और एक अच्छी तरह से appreciate भी कर रहे हैं. तो स्पिरिचुअल होकर क्या आप कर रहे हैं देखने के लिए क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट इन योर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस क्विकनेस. हाँ एट टाइम्स आप जैसे कह रहे हैं मेरे मन में भी द्वंद था टू बी और नॉट टू बी. एग्जाम्पल देना चाहता हूँ. आप जो पढ़े होंगे ऑटोबायोग्राफी योगी जो आनंद जी महाराज लिखे हुए हैं जिसमें हड़ा खान बाबा का रिफ्लेक्शन दिया गया चैप्टर लिखा है. हड़ा खान नहीं कर आपके रीडिंग है आपने उस टाइम में तो टेलीविजन वगैरह भी था खत्म होने के बाद. आई विजिटेड ट्वाइस एंड देयर इज वन जेंटली पर्सन देयर लिविंग देयर इन द जंगल. ही डिड समथिंग टू मी आई विल नॉट से बट ही डिड समथिंग टू मी थ्रू मंत्र योग एंड अदर्स व्हाट एवर यू मे कॉल इट सत्य बात यू कॉल इट अवेकनिंग ऑफ एनर्जी एनर्जी फील्ड एंड रिमूवल ऑफ द ऑब्स्टेकल्स. उसके बाद से कहते ना नए साइकिल सीखते हैं नए कार चलाते रहता है नए कंप्यूटर को सीखा और कंप्यूटर में बिल्कुल मस्त हो जाता है. उसी प्रकार का जब वो उनसे कुछ शिक्षा दीक्षा मिला और कुछ उन्होंने ट्रांसफर शक्ति थे तो मजा आने लगा. इंटॉक्सिकेशन जिसको कहते हैं इट इज ऑल्सो इंटॉक्सिकेशन. तीन तीन घंटा चार चार घंटा हम साधना कर रहे हैं योग कर रहे हैं मेडिटेशन कर रहे हैं. And at the time I was commissioned in sales tax. And sales tax is a very, very tricky department. Very, very tricky department. One signature, false signatures, wrong signatures means hundreds of crores of rupees. Well, जब खाने के बाद क्या देख रहा हूँ मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ने में नहीं आ रहा है क्या पढ़ रहा हूँ क्या समझ रहा हूँ. What is this? Unable to understand. Mental state ऐसे हो गया था unable to understand. Then I thought क्या बात है ये? ये तो अच्छा होना चाहिए. मेडिटेशन कर रहा हूँ एनर्जी अवेकनिंग हो रहा है सब कुछ हो रहा है. हाउ कम दैट आई एम नॉट बीन एबल टू अंडरस्टैंड माय वाइफ प्रॉपर्ली. पहले तो ठीक तरीके से मन तो नहीं लग रहा है. प्रॉब्लम इज नॉट फॉर मी. दिमाग में द्वंद आया उस टाइम ये क्या हो रहा है. इज देयर एनी से कॉन्फ्रंटेशन बिटवीन द टू. ठीक योर इंटेंशन इज क्लियर एंड यू आर रियली कमिटेड. उस टाइम में इट वॉज अ संडे. Certainly some saintly persons, he descended in my residence. Koi kitna sakti vilas, Swami Muktanandji likha hua, kitna sakti vilas. Ab wo, the kundalini sakti, power of the kundalini sakti. Wo le kar gaya, main jaanta nahi. Jaanta nahi unko. Wo aake puche, ki meditation padh lena hai, achha hai, bhala hai. Maine kiya to main to meditation karke ye bhugat raha hu, mera neend ne haram ho gaya hai. एफिशिएंसी डाउन हो रहा है बच्चों पर कोई गुस्सा हो रहा है. व्हाट इज दिस. ये तो होना नहीं चाहिए. तो छोड़ देंगे. कितने सब कर रहे हैं. मैंने तीन चार घंटा करता हूँ. कोई वही तो गलती कर रहे हैं. आप गृहस्थ आश्रम में हैं. आप सन्यासी नहीं है. सन्यास आश्रम में नहीं है. गृहस्थ आश्रम में इतना करना वर्जित है. केवल 20 to 30 minutes मॉर्निंग 20 to 30 minutes इवनिंग इतने आप करिए. आप देखिए डिस्पोजिंग ऑफ द फाइल्स इन टेक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेसेस एट द सेम टाइम एंजॉय योर स्पिरिचुअल लाइफ एंड फैमिली लाइफ व्हाइल लिसन एंड द बैलेंस वाज रिस्टोर्ड. लेकिन थीम टू भी कहोगे बिल्कुल सही है. हर एक कमरा कैसे क्या दिया गया कि 25 इयर्स पास 25 इयर्स आप जो है आपके ब्रह्मचर्य के बाद आ गया गृहस्थ आश्रम के बाद आ गया
Prashant, but that's a system when you just slowly, gradually handing over the mantle to the younger generation, and after some 75, 2 will emerge in the spiritualism. Totally, nothing else. So, the principles of one is not, they are not applicable to the other. The law, natural law applicable to a child is not applicable to an adult, it is not applicable to a family, it is not applicable to an old person. So you must abide by the principles of that. Spiritualism करने से क्या होता है? तो आप अपनी कमेंट करें। आप बलिस्टिक प्रोफेसर अगर पढ़े होंगे प्रोफेसर रीड के गिरुहेन मैनुस्क्रिप्ट जो लिखा गया है 500 BC रिपोर्ट का तो उसमें वही कहेंगे why you get elated when you go to nature? हमको तो बहुत अच्छा लगता है जंगल में चले जाओ समुद्र में चले जाओ कहाँ चले जाओ बहुत अच्छा लगता है why? इसलिए आजकल कहते हैं go back to nature. Come out of that. We are born out of that nature. So, वहाँ जो energy field होता है, energy, lot of energy there. Laws of the system. बहुत घूमा. तो positive energy, not the negative energy. Your vibrations are all positive, positive energy. Second, you enjoy the nature, beauty of nature. Third, आप सत्संग कर रहे हैं, अच्छे अच्छे पाठ सीख रहे हैं. Fourth, also come to know about the difficulties. In the process, you know about the difficulties of poor people also. That is fourth field. And उसमें ये होने के बाद holistic approach होता है, perfect thing. उसमें आपके ज्ञान वृद्धि के साथ साथ आपके अंदर courage उसमें वृद्धि होगी, compassion. बीच में meditation आप करें इंटरवल ऐसे करता है समग्र मानव समाज को अपने अंदर संभालो ऐसे होता है, ऐसे feeling आया तथागत गौतम बुद्ध करुणा का होता क्यों कहा जाता है करुणा का आपको मालूम है कहते हैं कि मुख्य हो गया वो मुख्य नहीं थे जब लास्ट मोमेंट में था उनके प्रिय शिष्य आनंद ने पूछा प्रभु अब तो आप मुख्य प्राप्ति हो जाएगा आपके मन में कोई इच्छा ही नहीं होगा क्योंकि नहीं आ जब तक इस संसार में इस ब्रह्मांड में कोई भी जीव है मैं बार का संसार आने की प्रेत्र गोरना compassion ये और human beings तो compassion नहीं है दया नहीं है लेकिन उसे तेलों को सही समझते हैं what is this one वो compassion आता है भाई there is changes quality is changes within yourself again यहाँ पे क्या केवल ये अपने स्वायत्त सुख के लिए नहीं है अपने सुख के लिए नहीं है हम संसार से आए हैं वहां से आए हैं इससे स्पिरिचुअलिटी में संसार को क्या फायदा होगा समाज को क्या फायदा होगा एक दिन कब करें जिसके आप अच्छे डिसीजन क्वालिटेटिव डिसीजन लें आई टेक लॉट ऑफ क्वालिटेटिव डिसीजन आई हैव रिटन द बुक इन क्वेस्ट ऑफ मीनिंगफुल लाइफ एंड आई हैव लर्नड ऑल द एक्सपीरियंसेस ऑफ 70 इयर्स नाउ आई एम 71 इन दिस बुक एडमिनिस्ट्रेटिव and spiritual experiences and interlinking between the relationship between the two and it was backed literacy excellence award to pass 2018 and it was exhibited in London book fair by the book trust of India so इसमें मन में ही जरूरी है मन में भी जो विचार में यही आया कि चला करके दो तीन साल चार साल तक भी जा करके फकीर हो जाने से स्वामी हो जाने से कोई फायदा नहीं है You must come back to the society. Recharge infinity. Recharge with compassion. Recharge inner improvement of your qualities. Seva kari. Samaj ka kari. Give it back to society. You are born out of this. Give it back to society. तो उसी के मद्देनजर रखते हुए मैंने रिटायरमेंट के बाद आईएएस ऑफिसर जब रिटायर हो जाता है मोस्टली दिमाग खराब इसलिए कि इतने फैसिलिटीज इतने पावर प्रेस्टीज रिकॉग्निशन इफ दे गो इनटू द हेड आफ्टर रिटायरमेंट यू विल बी मैन डेफिनेटली यू विल बी मैन एडजस्ट योरसेल्फ टू बी कॉमन मैन और अपने जो भी टाइम यू कैन अंडर टेक 15 इयर्स 20 इयर्स वी कैन सर्व द सोसाइटी एग्जैक्टली दिस इज द टाइम व्हेन यू कैन गिव इट बैक टू सोसाइटी सो आई जॉइन
one NGO who looks after two sanskara schools. There are schools बच्चों के लिए, गरीब बच्चों के लिए, free education, free dresses, free books, free meals, सब कुछ हम लोग free देते हैं. उसके साथ मैंने जोड़ दिया मेंटर है. इसका मेंटर ही करो बच्चों का. अच्छे बच्चे जो हैं, जवान बच्चे हैं, अरे 15 दिन एक महीने में जाकर के मेंटरिंग करो, अच्छे अच्छे व्यक्ति जा करके बात करो उनसे, सो दैट दे अपना कॉन्फिडेंस, अच्छे से लोग इंटरेक्ट करें, कॉन्फिडेंस होगा. और जब प्लस टू टेंथ के बाद प्लस टू हो जाएंगे, आगे जाएंगे, काउंसलिंग करो, काउंसलिंग करने के साथ उसका पैसा चाहिए, फाइनेंस चाहिए आगे बढ़ने के लिए. तो जो फाइनेंशियल बैकग्राउंड हैं उनके साथ बात करो, भाई उनका काम है, इनको पता, इनको मत, आई एम आफ्टर दैट. हम आपके गुजरात से जुड़े हुए हैं, राजकोट में करीब 10,000-15,000 बच्चे का होता है एक कैंप होता है, डिफरेंट स्टेट से आते हैं. देन 2009 से करीब जुड़ा हुआ हूं, जाता हूं वहां, इंटरेक्ट करता हूं. इसी प्रकार का छोटे स्तर पर हम नोएडा में किए 500 बच्चों का. बहुत बड़े बड़े लोगों को बोला, कैबिनेट सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी, जनरल्स, मेडिकल एक्सपर्ट, उनके साथ इंटरेक्शन किया गया. कुछ ही ना सर इंटरेक्शन के बाद बहुत इंपॉर्टेंट रिलेवेंट सब्जेक्ट फॉर द सोसाइटी. 5-6 दिन के बाद कॉन्फिडेंस होती था आपका, कॉम्पिटिशन आपका, कल्चरल एक्टिविटीज कॉम्पिटिशन. आप देखिए कितने हमने बढ़ गए नॉलेज, कॉन्फिडेंस. हम भी ऐसे हो सकते हैं, हम भी कैबिनेट सेक्रेटरी हो सकते हैं, हम भी साइंटिस्ट टॉप साइंटिस्ट हो सकते हैं, हम भी टॉप स्पोर्ट्समैन हो सकते हैं. क्यों नहीं सर, सबके अंदर प्रतिभा जो एक्सीलेंस है उसको आगे बढ़ाए. तो सेकंड ये हम ऑर्गेनाइज प्रत्येक वर्ष करने के लिए सोचते हैं, ऑर्गेनाइज किए हुए हैं. और तीसरा जो है वहाँ कैंसर कैंप्स का और आईडी कैंप्स का सोशल सर्विसेज है, उसमें भी हम लोग ऑर्गेनाइज करते हैं. कहने का मतलब ये है कि रेटिस्ट फिट रहो या लेजी ओनली फॉर सेल्फिश इंटरेस्ट, इट्स टाइम to give it back to the society. अच्छी बातें बताई ईशा जी ने और बहुत खुशी हुई इसको सुनकर के. और वास्तव में यही बात सही है. तो कमिंग बैक टू मिस्टर ब्रह्मभट्ट क्वेश्चन, व्हाट इफ आई आस्क द सेम क्वेश्चन टू हिम, बिकॉज यू नो ही हैज बीन अ वेरी एमिनेंट पोएट इन गुजराती एंड उर्दू आल्सो, एंड ही हैज बीन अ वेरी एफिशिएंट government officer. I mean, if his poetry had come in the way of his public service, if it was an obstacle to his output, official output, then perhaps his cigars were written wrongly. So, let him answer the question. My point is, the asal baat ye hai, dekhiye, life up to life of files or life about files or whatever it is. That is maintenance of body plus service. The spirit of service must be there. जैसे कि विशाल जी ने बताया, आप कोई भी काम करते हैं, चाहे वो आप अपने मनोरंजन के लिए करते हैं, चाहे आप वो अपनी एक ड्यूटी के लिए करते हैं, उसमें मोहब्बत तो होनी चाहिए. अभी कोई कहते हैं, जैसे कि लोग कहते हैं कि ईश्वर एक है और ईश्वर सब है, आदमी में है, जानवर में है, संत पुरुष में है, दुष्ट में है, चर में है, चेतन में है, सब में. तो अब सवाल ये उठता है कि अगर सब में ईश्वर है तो किस अलग अलग क्यों दिखाई पड़ते हैं लोग, और सब में क्या कॉमन चीज है, वो कौन सी चीज है कॉमन है जिससे कि पता लगता है कि हाँ इसमें ईश्वर. वो कॉमन चीज मोहब्बत. तो जितनी भी चीजें जो भी काम करते हैं उन सब मोहब्बत तो शामिल होनी ही चाहिए. और वो मोहब्बत जहां तक मेरा हॉबीज का सवाल है, जो जितनी भी हॉबीज मेरी है उन सब में मोहब्बत जरूर है. शायरी में मोहब्बत है, संगीत में मोहब्बत है, और जो भी मेरे सब्जेक्ट्स हैं. और उसका प्रमाण यह है कि उसमें कभी भी किसी में अफसोस नहीं होता,
कोई सेटमेंट नहीं है. मुझको फॉर इंस्टेंस उसको एस्ट्रोनॉमी में शौक है. किसी भी आज तक किसी तारे ने किसी गैलेक्सी ने इसे उसको सेटमेंट नहीं हुआ, आनंद नहीं हुआ. तो इस तरह से ये लाइफ जो है लाइफ लाइफ लेफ्ट फ्रॉम दी फाइल्स जितना भी टाइम बचता है. और मैं कभी कभी तो हिमालय का एक शेर है वो आपने सबने सुना होगा, मैं उसको थोड़ा उल्टा करके बताता हूँ कि काम ने हिमालय में कम ना कर दिया वरना हम भी आदमी देश के. और मैं आपको एक और बताऊँ, एक मैं जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में बहुत पहले था डिप्टी सेक्रेटरी, तो एक वहां सेक्शन ऑफिसर था वेरी वेरी सिंसियर, वेरी सिंसियर. सुबह से वो 9 बजे ऑफिस आते थे और शाम को 7:30 बजे. और वेरी फॉलो इन दिस साइंस एब्सोल्युटली रूल्स एंड रेगुलेशंस ब्यूटीफुल नोट्स. एक दिन उन्हें 11 बजे का टाइम आया तो 5 बजे ऑफिस खत्म होता है, तो मैंने उनको 4:30 बजे बुलाया. तो पैड वैड लेकर के आ गए. अरे हमने कहा पैड नीचे रखो भाई, मैंने अभी आपसे एक ऑफिशियल डिस्कशन के लिए बुलाया है. वैसे ही पूछा बताया है कि आप क्या करने वाले हो, क्या करने वाले हो. ये सब आई विल थिंक अबाउट इट टुमारो, नॉट टुडे. ओके फाइन. So after 5 o'clock, it was his farewell party. He attended the farewell party. After the farewell party, everybody went home. He went back to his table and sat up to 7 or 7:30 and then went home. So far, so good. Very good. But after 10 or 15 days, he came back to me. He said, मेरा तो बिल्कुल खाली पर लग रहा है उसको. क्योंकि मेरे लाइफ में तो फाइल के अलावा तो है ही नहीं. तो हमें क्या करूं? तो हमने कहा भैया हम जैसे भी मदद कर सकते हैं बताओ. तो कहने लगे उसको फाइनेंशियल सपोर्ट की जरूरत नहीं है, पर कुछ करने के लिए मुझे चाहिए. मेरे बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा मैं करूं क्या. इट वॉज वेरी डिस्टर्ब. फॉर्चुनेटली समथिंग वॉज फाउंड, सम एक्टिविटी आई कुड सजेस्ट फ्रेंडली. बट पॉइंट इज दैट इट इज I don't know, those of you who are in bureaucracy or who are in other jobs, I will very strongly recommend to you have hobbies diametrically opposite to your job. Diametrically opposite. And through those hobbies, fill yourself with love and affection for one and all. What is called universal love, and which is the only proof that God resides in all of us. So, to answer the question directly, I think that instead of being an impediment, my hobbies, including music and poetry and others, have been very helpful. But they have inspired me. And they have inspired me in a sense in which, you know, everything gets united. Everything gets united in love. Universal love, and which, you know, which is God manifest to you. That is you for that particular hobby. So, it's
not necessarily that you should take a pad and pen and sit for writing poetry. You can do it. If some thought occurs to you, you can jot it down and later on you can expand on that. So that kind of things have also happened with me in government. Your question is whether any credit was given to him. No, no. Yes, but sure, he gets more motivated. Yeah.
him because he's from UP. So, Gujarat has given me a lot. And if after spending 29 years of life, if somebody calls me non-Gujarati, I don't like it. Because we have I've really been living the culture and everything. Because my children ask me this question. Marupandan show. Abhi Rajasthani show. UP na chahiye. Abhi kya na pehle? Logo abhi puchhe jaye. Abhi kya na show? I said, you are Gujaratis. I said, why should you not say that you are Gujaratis? And then he said, are we Gujus? I said, yes, you are 100% Gujus. 100%. Because you are born here, you are brought up here, you breathe here, you eat here. What else? What else makes you make any other person Gujarati? So, it has given a lot to us. And especially the people of Gujarat. Amazing. Amazing. Their way of dealing with things, their simplicity is phenomenal, and but they only learn from that. I'm really, really, very happy that I'm here. Now the second question is more difficult. What have I learned from Mishra? So I think when I do my administrative duties, I think of Mishra as my hometown, and I try to whatever policies that we make, whatever implementation of programs that we do. I try to see that the interest of Gujarat is at the top. Rest, it is for everybody else to judge. Well, I will endorse what Anju has said. Gujarat has given itself to me. I came to Gujarat 51 years back as a trainee. And basically my service is in Gujarat, a part of it is in government. So Gujarat ne kya diya hai, ye to batana bahut hi mushkil kaam hai, kyunki kya nahi diya hai. Sirf Gujarat matlab logon ki seva karne ka ek avsar diya hai, logon ke samajhne ka avsar diya hai, logon ki mohabbat paane ka avsar diya hai. Aur matlab unko to lagta hai ki एक दफे मैं ऑफिस में बैठा हुआ था तो कुछ लोग आए, उनका काम बहुत दिनों से नहीं हुआ था, लेकिन वो इतनी विनम्रता से और प्रार्थना करके बात कर रहे थे कि साहब हमारा काम आप करा लीजिए. और तो हमको मन में सोच रहे थे कि आपको तो बल्कि हमको डांटना चाहिए कि इतने दिनों से हमारा काम क्यों नहीं हुआ. और उसके बजाय आप जो है वो इस तरह से बात कर रहे हैं कि जैसे कि विनती कर रहे हैं. तो गुजरात में लोगों में बहुत प्रेम है, बहुत मोहब्बत है, बहुत साहस है और बहुत ही कहते हैं एंटरप्राइज है, हिम्मत है. तो गुजरात से तो बहुत कुछ सीखा है. एक्चुअली हम मतलब ये बात दूसरी पड़ जाएगी, लेकिन सही बात यह है कि जिस राज्य के लोग में जितनी ताकत होती है उस राज्य का प्रशासन उतना ही सुंदर. इट इज द पीपल हु पुश द एडमिनिस्ट्रेशन. द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द पीपल डज नॉट डिपेंड ऑन द कैपेबिलिटी ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटर्स सो मच. सम एक्सटेंट इट डज बट नॉट सो मच. इट डज नॉट डिपेंड अपॉन द यू नो आईक्यू और ब्रिलियंस कोफिशिएंट ऑफ बट इट इज द पीपल हु मेक द एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंट बाय कंप्लेनिंग व्हेन दे इशू by supporting it by nation and by giving all the cooperation there. और of course Gujarat ने हमको आजीविका तो दी है, हमको हमारे शरीर को चलाने के लिए पैसा भी दिया है, पर वो तो बहुत छोटी चीज है. वो तो हम कहीं भी और भी कर सकते हैं, अपना धंधा कर सकते थे, कुछ भी कर सकते हैं. लेकिन जो Gujarat ने हमको एक पब्लिक सर्विस का जन सेवा का जो पाठ पढ़ाया उसका कोई कीमत नहीं. हमने गुजरात को क्या किया ये गुजरात के लिए बता रहे हैं, ये हमने बता सकते हैं. हमें पता नहीं हमने गुजरात के लिए क्या किया, वो गुजरात के लोग बता रहे हैं. We have one last question. हेलो सर, मैम आई एम कुणाल शाह. मैम आपने बोला एक एडमिनिस्ट्रेटर, मैम कई बार होता है कि आपके जो पर्सपेक्टिव्स होते हैं एडमिनिस्ट्रेशन में
और आपके सुपीरियर के जो पर्सपेक्टिव होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, और कई बार आपको अपने सुपीरियर के प्रेशर में आके वो डिसीजन भी लेने पड़ते हैं जो आपको पता है कि वो ठीक नहीं है। और मैम जब लॉन्ग टाइम में ये चलता है तब यू स्टार्ट हेटिंग योर जॉब, यू स्टार्ट थिंकिंग कि मैं क्या कर रही हूँ या क्या कर रहा हूँ। मैम इन द कॉमन लाइफ ऑल्सो, इन द कॉर्पोरेट लाइफ और इन द कॉमन लाइफ वी फील द सेम कि हमारे जो सुपीरियर्स हमको कहते हैं हम वो करते हैं और हमारे जो पर्सपेक्टिव है वो कॉन्ट्राडिक्ट होते हैं, इवन आवर पर्सपेक्टिव इज राइट। तो मैम उस चीज में ये जो हेटिंग अवर जॉब एंड वो जो स्ट्रेस बिल्टअप होता है मैम उससे कैसे लड़ा जाए, बिकॉज आप इतने बड़े गुजरात स्टेट के आईएएस ऑफिसर हो, आपके में भी बहुत स्ट्रेस आया होगा, उसको कैसे लड़ा जाए? पहली बात तो कॉन्ट्रडिक्शन कहाँ रहे, लाइफ इज फुल ऑफ कॉन्ट्रडिक्शंस पहली बात। दूसरी बात जो मैंने अभी बात चल रही थी कि स्पिरिचुअलिटी से क्या सीख के मैंने अपने वर्क में काम लिया, वो सबसे बड़ी चीज ये लिया कि साक्षी पाओ। मैं ये क्यों मानूं कि मैं भी अच्छा सोच सकती हूँ, मेरे सुपीरियर है या मेरे सबॉर्डिनेट, आपके सुपीरियर को या सबॉर्डिनेट को क्या चाहिए, वो भी तो सोचते हैं। वो ऐसा है कि यही प्रॉब्लम हर जगह है, हम ये सोचते हैं कि मैं तो अच्छा सोचती हूँ लेकिन मेरे ऊपर वाला या मेरे नीचे वाला वो मेरे जितना अच्छा नहीं सोचता। तो एक अटैचमेंट विद डिटैचमेंट, बीइंग अटैच्ड विद डिटैचमेंट, वो मैंने स्पिरिचुअलिटी से सीख के अपने वर्क में डाला। तब से ये आपकी प्रॉब्लम बहुत मुझे रिजॉल्व हो, बिकॉज इस चीज से हमें बिल्कुल निकल जाना चाहिए। मैं ही अपना काम करती हूँ, जो मेरा व्यू पॉइंट है वो मैंने अपना व्यू पॉइंट रख दिया, अपना बेस्ट मैंने दे दिया, उसके बाद मुझे उससे डिटैच होता कि ये जरूरी नहीं है कि मैं ही सही सोच रही हूँ। हर चीज के दो पहलू होते हैं, एक हेड्स या एक टेल्स है। आप हेड्स को क्या कहते हैं, हाउ कैन यू से कि हेड्स इज बेटर देन टेल्स, सम पीपल लाइक हेड्स सम पीपल लाइक टेल्स। तो उसने ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रल और ऑब्जेक्टिवली हमको ये चीज सोच के और स्ट्रेस से काफ़ी कुछ ठीक किया जा सकता है। स्ट्रेस तो सर्विस में रहने ही वाला है और लाइफ में भी स्ट्रेस रहने वाला है, तो उसको हमें लेकिन थोड़ा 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 इधर उधर भी मैनेज करना होगा। तो दैट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ, बट वी शुड नॉट बिकम वेरी मच अटैच टू इट। आपका स्ट्रेस रिमूव करने के लिए उपाय बता देता हूँ। ऐसे होता है कि जीवन जैसे संघर्ष में होता है, everybody has an opinion, has a view, one must respect each other's viewpoint. लेकिन डिस्कशन के बाद जो इमर्ज करके आता है, जो डिसीजन से लिया आता है, सब डिस्कशन हो गया, डिसीजन लिया आता है, one must respect the decision. One must respect the decision. We may not agree with the decision, but we may not agree. And the decisions must be in, particularly in wrong, the other things must be black and white. Must be communicated in black and white. This will fire from my shoulder. लेकिन कभी कभी ऐसे बहुत प्रेशर आता है, चीफ सेक्रेटरी यूपी था, यूपी का आप जानते हैं किस प्रकार का प्रेशर होता है, इतना बड़ा प्रदेश है, हम बहुत सह चुके हैं। आई रिजाइन फ्रॉम चीफ सेक्रेटरी बिकॉज़ सीरियस डिफरेंस इज द चीफ मिनिस्टर, नो आई वांट टू बट आई कांट डू इट, आई कांट डू इट, आई डू ओके, ही हैज द राइट टू डू एनीथिंग बट आई हैव आल्सो द राइट एज अ सेंट्रल इंडिविजुअल्स, आई वांट टू राइट टू प्रिपेयर पेपर्स। तो टेंशन होगा, टेंशन होने क्या बना, एक तो टेंशन अगर होता है आप चले जाइए लॉन्ग वॉक पे, ब्रिस्क वॉकिंग करिए, रन करिए, मैं करता टेंशन हुआ चला गया पार्क में चला गया करते चला गया, तो ये ऑक्सीजनेशन एंड सर्कुलेशन द ब्लड इन नाउ दैट पर्टिकुलर केमिकल्स रिस्पांसिबल फॉर योर टेंशन। चले जाइए अगर आप भक्त हैं, भगत आदमी हैं, मंदिर में चले जाइए, प्रभु से प्रार्थना कर लीजिए, share your views with your relatives, with your wife, with your children, relaxation हो जाएगा। अब ध्यान तो नहीं, meditation तो नहीं, ध्यान करिए आप, देखिए ध्यान करिए प्रभु के ऊपर छोड़ दीजिए, सब ठीक हो जाएगा। एक सत्य के पथ पर चलिए, अगर आप सत्य चाहे कुछ भी करें भाई, हम तो देखिए हम ये सत्य हम सोचते हैं, सत्य के पथ चले कोई दिक्कत होगी, इनिशियल प्रॉब्लम to start the next session. So thank you so much. It was wonderful. I'm sure everybody loved listening to it. May I request Tumasha also to felicitate our panel.
Can we have the mementos, please? Please give them the round of applause. Mr. Ashok, Narayan. क्योंकि मैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में मेंबर रह चुका हूं फाइव इयर्स कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट जिसमें थाउजेंड्स ऑफ आईएएस ऑफिसर्स एंड आईएएस कैंडिडेट्स को मैंने इंटरव्यू भी किया है तो मैंने ये ध्यान दिया था कि कोई भी व्यक्ति या किसी भी बैकग्राउंड किसी भी स्टेट्स का आए मैं उसको गाइड कर दूंगा नो चार नथिंग भगवान बहुत कुछ दे रखा है अब 10 आदमियों को मैंने किया 10 में से 6 सिलेक्ट हुए गुजरात का भी मिस्टर प्रशांत मिश्रा मिसेस अंजू शर्मा मिस्टर हर्ष प्रभा थैंक यू सो मच I would also like to announce that there are very good workshops that have started in the seminar rooms. So please do go and check there. Thank you so much. But the next session will be starting soon.